अस्सलाम वालेकुम। सो क्या हाल चाल है, कैसे हैं सब? Couple of days ago I received a nice basket from couple of fans, particularly Tere Bin Fans. This is the basket and it was so nice and special, so I thought कि इसको unwrap आप लोग के साथ करूँ। ऊपर ऊपर से जो मुझे नज़र आ रहा था मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था, स्पेशल लग रहा था। so थोड़ा it'll take some time. There you go. ये सारा मुश्किल पार्ट था, ये निकल गया। So we have got a really nice basket. मैंने सोचा इतना स्पेशल करके भेजा है तो शेयर करना चाहिए सबके साथ। So this is a card and it says so much for Meerup and for me and ये मैं शेयर करूँगी, but I want to tell you this that it is from Yumna admirer, Yumna Nation, Afsha, Waheed, Hina says, and Supriya, Yumna Zaidi zone, and Farzana, and SK Creations, and Imaginative Bahaj, UC Creation, and Maham Zaidi. I don't know why it says Maham Zaidi in the end, but it says really nice things. So ये एक बहुत स्पेशल चीज़ है। ये मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। इसमें लिखा क्या है? Here it has a really nice photo frame with a nice note. डियर मीरअप, उसमें भी मीरअप के बारे में बहुत अच्छा लिखा हुआ है, तो ये भी मैं शेयर करूँगी। अभी हम देखते हैं क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें तो हम क्विकली इसको रिव्यू करते हैं, ठीक है ना? अच्छा, देन वी हैव दिस। वाह भाई, 2 billion views on YouTube. This is actually really special and big for Pakistan. So counting just in 5 months. There you go, Tere Bin. और ये जो है इसमें ट्रेंडिंग लिस्ट में वहाजली एंड यमुना ज़ैदी ट्रेंड किए हैं इन पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, चाइना, हांगकांग, यूएई, कतर, सऊदी अरब, तंजानिया, अल्जीरिया, यूके, यूएसए, कनाडा, स्वीडन, नॉर्वे, डेनमार्क, ऑस्ट्रिया and Germany, and so altogether these are 20 countries and it's really big. अच्छा, इंटरेस्टिंग है, अच्छा लग रहा है खोलते हुए। बचपन में मुझे पैकेजेस खोलने का बड़ा शौक था, अब वक्त नहीं मिलता है ना। सो इसमें कह रहे हैं सब लव दैट, ओके, सो इट सेज दिल से शुक्रिया Yumna and Wahaj for playing Meerav and Meerasim. मुश्किल टास्क था वैसे, मीरव को संभालना बड़ा मुश्किल था। अच्छा, इतने फ्रेम्स हैं, इतना स्पेशल है यार। मैं इसलिए स्पेशली इसकी अनबॉक्सिंग कर रही हूँ कि दिस इज रियली स्पेशल। सो ये देखें, इट सेज लव फ्रॉम महम, हिना, रिदा, वर्दा, रूज, Farzana, Afsha, and Bushra, and Kamya, Waheed, and Supriya, and love story of 2 imperfect individuals. ये बड़ा सही बोला हुआ है, 2 imperfect individuals. So it's really special. सारे मीरअप और मुर्तसिम के स्पेशल मोमेंट्स, ऐसे हर मोमेंट ही स्पेशल है, सारे आप लोगों ने इस पर कैप्चर किए हैं। थैंक यू, ठीक है ना? अच्छा, ये बड़ा छोटा सा क्यूट सा बॉक्स है, इसमें क्या, ओह माय गॉड, सीरियसली इट्स अ मग। ये क्या है? नथिंग, बस एक सिप लिड एंड इट हैज दिस। क्या बात है यार, क्या बात है, क्या बात है, अमेजिंग। बहुत ही कोई क्रिएटिव ये वो है आइडिया है। अच्छा, ये चूड़ियाँ हैं, ग्रीन चूड़ियाँ। आई मीन सीरियसली, आई लव यू गाइस, थैंक यू फॉर दिस
परफेक्ट, मेरे साइज से परफेक्ट, पहन के देख। थोड़ी सी बड़ी है, वेट गेन कर लूँगी पहनने के लिए। देन वी हैव दीज लेटर्स। आई एम श्योर लेटर रीडिंग बड़ी फेवरेट है मेरी। अच्छा अच्छा लिखा हो तो अच्छा लगता है पढ़ना। ओए डियर युमना। अच्छा जनाब, ये बहुत कोई 4 बड़े अमेजिंग से लेटर्स हैं एंड ये मैं पढ़ूंगी और आई विल गिव यू गाइस द फीडबैक। अरे मीरब, सॉरी, तो मीरब का ये बहुत ही अच्छा लॉकेट चेन है। वाओ गाइस, सीरियसली दिस इज समथिंग रियली स्पेशल। हाय, पहनूंगी किसी दिन, अच्छा लगेगा मुझे। ऑलराइट, देन वी हैव दिस, ये बड़ा ओफ गजरे भी हैं। वाह भाई, हाउ नाइस। सो दीज आर वेरी नाइस, खूबसूरत गजरे भी। और ये चॉकलेट काश्ती में खा सकती। और अब क्या और है, क्या है इसमें? चलो जी। खुद को और हमें संभाल लेना। लव फ्रॉम तेरे बिन फैंस। यार हमने तो संभालने की बड़ी कोशिश की है। थैंक यू फॉर वॉचिंग तेरे बिन एंड थैंक यू फॉर स्टेइंग कनेक्टेड टू इट एंड दिस इज रियली स्पेशल। बहुत अच्छा। ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी वीडियो को। ओह माय गॉड, दिस इज सो नाइस। ये शायद मेरा बड़ा फेवरेट तोहफा है, जो मैं भी अपने फेवरेट, जो मुझे पसंद होते हैं लोगों को मैं गिफ्ट करती हूँ। ये है जनाब शॉल एंड इट सेज मीरब खान। So it is going to stay with me forever and it is really special. I love you guys a lot and thank you for being so special and thank you for making this moment really good, really special. और एक एक चीज़ इसमें इतनी thoughtful है और इतनी प्यारी है कि बस अच्छा किया कि मैंने इसको बैठ के अनरैप किया। Now I'm going to share it with all of you and everybody. Lots and lots of love from my side and thank you.